स्वागत है आपका मेरे और आपके अपने चैनल पे बेबी केयर बाय मॉम। आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि हम क्या कुछ करें जिससे कि हम बच्चों की खांसी को घर में ही ठीक कर लें। तो ये जो कुछ भी मैं आपसे शेयर कर रही हूँ ये टोटली बेस्ड है आयुर्वेद पे, क्योंकि मैं आयुर्वेद में बहुत ज़्यादा विश्वास रखती हूँ, जो मैं खुद पर लागू करती हूँ और अपने बेबी पर भी। तो चलिए बात करते हैं खांसी की। तो अगर आपके बच्चे को खांसी है तो आप क्या करें। आप गुड़ तो सब घर में रहता है, तो आपको गुड़ लेना है। अगर पुराना वाला गुड़ है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो कोई बात नहीं। आप लगभग 1 चम्मच के करीब में गुड़ लीजिए। आपको क्या करना है कि उसको अच्छे से क्रश कर लेना है। उसमें थोड़ा सा हल्दी, पिंच ऑफ हल्दी ऐड करना है। साथ ही उसमें थोड़ा सा 1 से 2 बूंद, 1 से 2 बूंद काफ़ी है। आपको उतना अदरक लेना है। इन तीनों को अच्छे से मिक्स कीजिए और इसको आप अपने बच्चे को दीजिए। अगर आपके बच्चे 1 साल से ऊपर के हैं तो वो तो इजीली इसको ले लेंगे, लेकिन 1 साल से नीचे के अगर आपके बच्चे हैं तो उनको भी इस तरह से खिलाना बहुत आसान है। इससे बहुत जल्दी बच्चों के कफ, खांसी, वूपिंग वाली खांसी सब बहुत जल्दी सही हो जाती है। वैसे तो आप गुड़ रेगुलर उनके खाने में शामिल कर सकते हैं अगर आपके बच्चे 6 महीने से ऊपर के हो चुके हैं तो, क्योंकि गुड़ जो है वो खांसी या सर्दी को होने ही नहीं देता है। वैसे जो दूसरा टिप है वो 1 साल से ऊपर के बच्चों के लिए है, क्योंकि यहाँ हम शहद का यूज कर रहे हैं और 1 साल के से अगर नीचे के आपके बच्चे हैं तो शहद हम उनको नहीं दे सकते हैं। तो हमें क्या करना है यहाँ कि 1 चम्मच के करीब में शहद लेना है और उसमें 1 से 2 काली मिर्च लेना है क्रश करके, और इनको अच्छे से आप मिलाइए और ये आप अपने बच्चे को दीजिए। ये खास करके वैसी खांसी जिसमें मतलब बच्चे खांसते खांसते परेशान हो जाते हैं, मतलब उनका चेहरा लाल पड़ जाता है, वैसे में आप उनको दीजिए। ये बहुत जल्दी खांसी को ठीक कर देता है। अगर पॉसिबल हो तो 2 काली मिर्च को ऐसे ही क्रश करके, या अगर बच्चे चूस पाते हैं तो आप उनको चूसने के लिए दीजिए। जैसे अगर आपका बच्चा 3 साल 4 साल का है तो वो आसानी से इस चीज़ को अपना सकता है। तो ये खांसी को बहुत जल्द ठीक करेगा। तीसरा है हल्दी वाला दूध। ये सर्दी और खांसी तीनों को बहुत जल्द ठीक कर देता है और जो बहुत आसान भी है देना। चौथा है कि आपको 1 टेबलस्पून हल्दी लेना है, उसको हाफ ग्लास पानी में पहले तो आपको पानी बॉईल करना है, उसमें ये आप हाफ टेबल स्पून या आप 1 चम्मच भी ले सकते हैं अगर खांसी बहुत ज़्यादा है तो ऐड कीजिए खौलते हुए पानी में, और उसको 2-3 मिनट के बाद ठंडा कीजिए और ठंडा करके थोड़ा थोड़ा करके आप अपने बच्चों को दीजिए। कि खांसी को बहुत जल्द ठीक करता है। हल्दी अगर आप ऐसे भी तवे पे हल्का सा रोस्ट करके भी बच्चों को अगर चटा पाएंगे तो वैसे करके दीजिए। हल्दी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है खांसी को ठीक करने में। और सबसे आखिरी है अनार। अनार के दाने। अनार के दाने अगर आपके बच्चे अभी खा सकते हैं तो आपको क्या करना है कि उसको गर्म करके देना है। वैसे तो अनार ठंडा खाया जाता है, लेकिन आपको उसको हल्का सा गर्म करके देना है। चलिए अगर वो भी नहीं कर सकते हैं तो क्या करना है कि अनार का रस निकाल लेना है और उसको हल्का सा गर्म करना है आपको। तो वो जो है आप 1 साल से अगर आपके बच्चे नीचे हैं तो उनको भी आसानी से दे सकते हैं, और 1 साल से ऊपर के हैं, 2 साल 4 साल 5 साल या उससे भी बड़े बच्चे, ये टिप वैसे सब पे लागू होता है। तो ये खांसी को बहुत जल्द से जल्द ठीक कर देगा। उम्मीद करती हूँ कि मेरे ये टिप आपके काम आएंगे, आपके बेबीज के काम आएंगे। थैंक यू।